आज मैंने बनाया ये पहाड़ी नमक जो आजकल कुछ ज़्यादा ही वायरल हो रहा था। फाइनली मैंने भी आज बना लिया। धनिया की डंडी को कट करके मिक्सी जार में डालेंगे, थोड़े से लहसुन की कलियां, टेस्ट के लिए हरी मिर्च, अदरक, जीरा, काली मिर्च, काला नमक और सफ़ेद नमक डालकर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से पीस लेंगे। पीसने के बाद में इसके पेस्ट को एक प्लेट में फैलाकर धूप में रख देंगे सूखने के लिए। ये 1 से 2 दिन में खूब अच्छे से सूख जाएगा। जब तक मेरा नमक सूखता है मैंने एक संतरे को छीला और छील कर इसमें इसके पेस्ट को डालकर मिक्स किया, ट्राई किया। इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कर लें। ये खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप इसको रायते, सैलेड या फल में डालकर खाएं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। जब मेरा नमक सूख गया था तो इसको मैंने एक बार मिक्सी में पीस लिया। पीसने के बाद इसका पाउडर बना कर स्टोर कर लिया। थैंक यू।